30,000 तुम्हारा बजट है और तुम चाहते हो एक पीसी बिल्ड अच्छा सा हो जाए और तुम एपीयूज के बिल्ड देख देख के थक चुके हो और तुम चाहते हो कि तुम सारे अपने फेवरेट्स गेम 100+ एफपीएस में खेल सको विद 1080p, तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है। तो इसमें जो हम लोग कंपोनेंट्स यूज करने वाले हैं उसमें जो प्रोसेसर है वो रहेगा Ryzen 5 5500 जो AM4 सॉकेट पे बेस्ड है। मदरबोर्ड हम यूज करेंगे MSI का B450। पावर सप्लाई हम यूज करेंगे एंटी स्पोर्ट्स का V सीरीज का 450L। रैम जो हम इसमें यूज करने वाले हैं वो है कॉर्सर वेंजेंस का 8 GB DDR4 32 मेगाहर्ट्ज के लिए, क्योंकि ये DDR4 बिल्ड है। बजट हमारा बहुत टाइट है। इसमें हम SSD यूज नहीं करेंगे क्योंकि SSD के प्राइस बहुत ज्यादा चल रहे हैं, तो कोई भी 1 TB की हार्ड ड्राइव हम यूज करेंगे इसमें। कैबिनेट इसमें हम जेब्रॉनिक्स का यूज करेंगे। लास्ट जो हमारा कंपोनेंट बचता है वो है ग्राफिक कार्ड, जो कि हम लोग यूज्ड बाय करेंगे क्योंकि हमारा इतना बजट नहीं है कि हम नया खरीद सकें। तो इसमें हम Asus का 1660 सुपर OC एडिशन यूज करेंगे, जो कि इस बिल्ड के लिए बहुत ही जबरदस्त है। अगर कंपोनेंट्स को डिटेल्स में और जानना चाहते हो तो कमेंट कर दो, मैं इसके ऊपर एक लॉन्ग वीडियो बना दूंगा।